एक किसान अमरूदों के बगीचे में अकेला रहता था। बरसात आने वाली थी, लेकिन उसका घर अब तक अधूरा था। उधर एक गर्भवती मुर्गी भी छांव और सुरक्षित जगह ढूंढ रही थी। मुर्गी भीगती हुई किसान के पास आई, पर किसान खुद भी बेघर था। फिर भी दोनों मिलकर बारिश में निकल पड़े। मुर्गी अब पेट दर्द से कराह रही थी। किसान ने उसे उठाया और पास के एक टूटे फूटे मिट्टी के मकान में ले आया। रात में ही मुर्गी ने अंडे दे दिए। कुछ दिनों में उनमें से चूजे निकल आए। किसान मुस्कुराता है और फिर चुपचाप रोने लगता है, क्योंकि उसके पास अब खुद की छत नहीं।